यो गुड मॉर्निंग शो गैंग, कैसे हैं आप लोग। तो गाइस अभी मॉर्निंग का 3:43 हो रहा है और लिटरली अभी जस्ट उठे हैं। तो आप लोग सोचोगे पागल है क्या, इतना सुबह उठ गया। तो एक्चुअली राइड है अभी। तो 3:43 हो गया, उनको 3:45 तक एक्चुअली निकलना था ऋतिक को पिक करने के लिए। तो दयानंद सागर उस साइड रहता है ऋतिक, तो वो आके पिक कर। नींद बहुत जोर की आ रही, नींद पूरा हुआ भी नहीं। 1:32 सोए थे हम। और हम लोग जा रहे हैं कोडे कैनाल। लाइक यहाँ से शायद 400 किलोमीटर राइड है उसके लिए। चलो रेडी हो जाते जल्दी से। तो गाइस रेडी हो गए देखिए, और बाइक भी रेडी है, और लगेज वगैरह सब डाल दिए हैं और निकलते हैं। और आपको बाइक पे मिलेंगे। लेट हो गया, ऋतिक को जाके पिक करना है तो लेट हो रहा है, तो बाइक में मिलेंगे। तो गाइस आ गए बाइक पे, तो ऑन करते हैं। तो फर्स्ट टाइम टोस में आपको आवाज़ सुनने मिलेगा, वो भी इतने रात पे। तो स्टार्ट करता हूँ। तो स्लो ही चलाएंगे, ज़्यादा हाई आरपीएम नहीं करेंगे। तो चलिए। तो अभी पुनीत जो है, हमारा दोस्त पुनीत, तो राइड पे नहीं आ रहा है, लेकिन जो मीटअप पॉइंट है वहाँ तक आएगा। तो अभी पुनीत है कबाब मैजिक के पास, तो हम कबाब मैजिक के पास जा रहे हैं। उसके बाद हम वहाँ से ऋतिक को पिकअप करेंगे। तो जल्दी चलते हैं वहाँ तक। तो अभी हम लोग ऋतिक को पिक करने जा रहे हैं। तो सामने पुनीत, पीछे हम। तो पुनीत का अभी अपना स्टाइल है, राइड पे नहीं आता है, लेकिन मीटअप पॉइंट तक ज़रूर आता है। तो चलो ऋतिक को पिक करता हूँ। तो अभी पुनीत का टायर में, आगे के टायर में हवा सडनली कम हो गया। तो अपना जो लगेज है वो हम पुनीत के गाड़ी में लगा दिया और ऋतिक को हम बैठा लेंगे इलेक्ट्रॉनिक सिटी तक, नहीं तो घर तक, नहीं तो वहाँ पे शुएब आ रहा है। तो वापस हम घर जा रहे हैं। शुएब रहेगा तो उस पर हिमालयन है, तो शायद ऋतिक वहाँ पे बैठ जाए और हम वापस लगेज ले लें, चले जाएँ, क्योंकि इसमें डबल बहुत मुश्किल है। तो फाइनली ऋतिक मिल गया। तो अभी इसको घर तक लेके जा रहे हैं। यार ब्रो तो चलो, तो फाइनली आ गए इधर और शुएब वेट कर रहा है 5 मिनट लेट। कैसा शुएब? अरे तो फुल रेडी हो गए शुएब भी। तो यहाँ से निकलता। तो गाइस मीटअप पॉइंट आ चुके हैं हम लोग, इलेक्ट्रॉनिक सिटी। तो सारे लोग यहीं पर हैं। तो अभी राइड शुरू करेंगे। और नींद थकावट अभी तक तो कुछ नहीं हुआ। लाइक यहाँ से 10 किलोमीटर भी नहीं था, बस 10 किलोमीटर का फ्लाईओवर था। वहाँ से 5, 15, 20 किलोमीटर खाली आए हैं। अब यहाँ से राइड शुरू होगा। तो बाइक मिलता लाइक बहुत मस्त है। और ठंड लग रही है राइडिंग जैकेट पहनने के बाद भी, क्या बोले। स्क्रीन में फॉग लग जा रहा है बार बार, तो इसलिए हम रिकॉर्डिंग नहीं कर पा रहे हैं। और जो फ्लाईओवर एक आया था उसके नीचे तो भाई कुछ दिख ही नहीं रहा है, कोई जिंदगी है कि नहीं पता नहीं, लग रहा था कि बादल में आ गए। तो गाइस फॉरेस्ट एरिया है, तो लिखा हुआ था बोर्ड में फॉरेस्ट एरिया गो स्लो। तो आप मीटर देख सकते हो, बहुत स्लो चला रहे हैं हम। लेकिन ये जो फॉग है भाई, दिक्कत तो बहुत दे रहा है यार। और सामने का रोड ही नहीं दिख रहा है। जाओ देखिए, हम लोग बादल में घुस गए हैं। वाओ लुक देखिए गाइस। तो धूप निकल गई, हम लोग एक छोटा चाय का ब्रेक लिए और उसके बाद निकले। ये देखिए क्या मस्त लुक है यार, लुक नेचर एरा। तो आवाज़ आ रहा नहीं होगा आप लोग, एग्जॉस्ट का नोट इतना ज़्यादा है।
वो छोड़िए, ये देखिए क्या है बस। घसीट के गिरा देगा बस को इधर से। उतरे अपना लाइफ रिस्क में क्यों लगा रहे हैं लोग। मतलब लोग इतना खुश हो रहे हैं। पकड़ा, घसीट दो ना बस को। हाँ गिर जाओ इस साइड। आधा हाल है। तो गाइस अभी फर्स्ट स्टॉप हो चुका है और कुछ खाने लाइक रेस्टोरेंट टाइप है, तो यहाँ पे रोके हैं और 190 किलोमीटर हो चुका है। अभी जितना बचा 200 किलोमीटर और बाकी है। तो अभी जस्ट ओके, बालाल कुछ सेट नहीं किया, 200 किलोमीटर और है। तो अभी 9-10 शायद हो रहा है, तो जल्दी ही हो जा रहा है सब। तो चलो जाएंगे, कुछ खाएंगे, फिर निकलते हैं अंदर। चलो बाय। हाँ ओके बाय बाय बाय। I know Kannada. Zamir. Okay. Bye. तो अभी हम माज का RS लगा चला रहे हैं और माज मेरा R15 वर्जन 3 चला रहा है। तो आपको लुक दिखाते हैं कैसा दिखता है। तो आप लुक देख सकते हो। Put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Started my week on a Sunday. They think they can make it in one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Never be turning around. Never be turning around. Ayy. Never be slowing it down. Never be slowing it down. Ayy. I keep my foot on the gas. I keep my foot on the gas. Ayy. I know I'm never gon' crash. I know I'm never gon' crash. Ayy. Everyone making excuses. I've been busy making music. They just wanna see me fall off. Know that I'm never gon' lose it. Got addicted to the chase now. People saying that I changed now. Know that I'm never gon' stand still. I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me. They treated me like I was calories, but really they can't get enough of me. They treated me like I'm a salary. They bringing me up in discussion. They wondering how do I do it so casually. I celebrate all of my victories. All of a sudden they all gonna be mad at me. Damn, I don't have time for concern. I just go live and I learn. Trust me, I waited my turn. Living my dream in return. This is a given, it's earned. People been listening over the world. I've been making that money while I be a sleep. I never ran to
the money, but now all the money been too busy running to me. Ayy, I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Started my week on a Sunday. They think they can make it in one day. I just been ready to take off, waiting my turn on the runway.